तो आज्ञा मान नमस्कार मोर ना होचे पिंटू आपण मैंने देखुछन संबलपुरी ब्लॉग। तो आज्ञा माने आमे आछु माने सुनाबेड़ा सुनाबेड़ा रे आपण मैंने जानी छन काना अच्छे आउ काना नहीं जे। तो सुनाबेड़ा आमे काली आसलु एबे तो आमे बेनुआधस बुली आछु। तो सुनाबेड़ा जिते भी भल भल जगह मन अच्छे मंदिर मन अच्छे सबू किछि आपण के माने चैनल रे देखबा के मिलबा। इने आमे 2 दिन रो ट्रिप ती आछु 2 दिन रहमा इने बहुत भल लगवा। मुई कहा के कांटेक्ट नहीं करि पारबार मोर जिते भी लिस्ट रे अछन मोबाइल ती क्या दिला कि नेटवर्क का नहीं ना भल से ब्लॉग भी बनाबार अच्छे चार्ज भी बहुत दरकार है। आमे बेनुआधस बुली आछु ई मोबाइल रे केनता शूटिंग आछे जे टिके कमेंट करि के कहबे केनति लाई कि ने मोर मोबाइल टा हिचे पूरा मोर मोबाइल रो एकदम बैंड बाजी छे चांस से बैंड बाजी गला मोर मोबाइल रो। तो इटा मोर दादार मोबाइल है इटा घर रु बेटी आनली ताटा किछि नहीं। तो आमे आसी जेछु याडे अच्छे आमर बिल्लो रानी जिनकी आमर तो सियाड़े अच्छे देखी पारुथिबे। तो जल्दी जल्दी जीमा बिना देरी करी। Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this line, this won't tomorrow tides. Holding on for what it's worth my life. I'm out of time, I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes to life. तो आगे मन देखी पारुथिबे सेना 1 2 3 4 4 जन आछन मोर संगे हे बड़ बड़ लोक है मोर संग गोटे भी नहीं आसी 4 जन आछन। तो आगे माने आमे जो छु एबे तले जे नरु की पानी आसु छे से आड़े अच्छे तो जल्दी जल्दी जीमा। तो आज्ञा माने इटा जेनटा की हला मेन पॉइंट आपण मान के मुई नहीं देखा बारता सियाडर रु देखी पारुथिबे सियाडर रु एकदम पानी आसु छे इयाडे इयाडे आछे सेटा जुछे तले जेनटा तले जेन जिगिना पानी पड़ू छे सेटा एकदम हार्ड है बहुत खतरनाक दिसछे। मुई तो देखली ना बाकी आपण मान के नहीं देखा बार बेसी लोग इने आसन भी देखसन भी बाकी बहुत डेंजर है। तो मुई आपण मान के रेकमेंड करबी कि आसुचन बेले आपण माने 4 जन 5 जन आसन गोटे लोग केबे भी नहीं आसबे रिक्वेस्ट है मोर चैनल के जो सब्सक्राइब नहीं करबार आपण माने एबे तक बेले काना करूछन आपण माने जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर देबे आपण मान के बहुत जगह मन देखाबार अछि। तो चलो जीमा। Come break this line.
आज्ञा माने देखी पारुथिबे केनता झरणाटा जुचे आमे भल से नहीं देखबार से ऊपरे जेनटा अछि से ऊपरे जी किना देखले आउरी भल दिसबा तो ऊपरे जीमा तो आज्ञा माने आमे एबे ऊपरे जोछु से ऊपरे आ सेनरु जेन सीनटा अछि सेटा बहुत खतरनाक अछि आ बहुत काढ़ा अछि आ बहुत भल लागबा आपण मन के Where am I going now? तो आज्ञा माने जेन पॉइंट रु आपण मन के मुई देखा भी कहिथिली से पॉइंट आमे पहुंची जिछु आ देखमा Just falling over dreams. Now I'm just so far gone. This isn't what it seems. Taking me so damn long. It's fading from belief. I need to slow this down. It's burning from beneath. Come break this line before tomorrow dies. Holding on for what is worth my life. I'm out inside. I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes to life. तो आज्ञा माने आपण माने जेन बेनुआ धसटा थिला आपण मान के देखाली मुई जेते भी देखाबार कथा आ डेंजर भी है बहुत बहुत डेंजर है मोर हिसाबे तो आपण मान जदी आसबा के चाहूचन बेले 4 जन 5 जन आसबे आमे भी 5 जन का आसछु हैला आ इतिरे बेनुआ धस रे आपण माने गोट सुनी भी थिबे मुई तो देखी भी थिली फेसबुक इंस्टा रे भी आ दुई लोग है ना डेगी दिथिले तले तो दिमाग खराब है सेटा भी और मोबाइल रे क्वालिटी टा केनता आछे टिके कहबे केथिला कि मोर मोबाइल नहीं से मोर दादा रे और आशा करछे कि वीडियोटा आपण मन के बहुत भल लागिथिबा और जेते भी जेन सुनाबेड़ा आछु जेते भी भल भल प्लेस मन अच्छे सब थिर ब्लॉग आपण मन के देखबा के मिलबा जेन कि हमर दादा गोटे हमके इने आनी किना बुलौछन ताकर घरे आमे अछु दादा आसबे टिके हमर जेन दादा अछन बहुत हमके हेल्प करूछन आ मोर बाबा भी अछन आ काका आ दादा अछन 4 जन आछु तो दादा जेन जेन ई जेन बेनुआ धसटा अछे हां ई बेनुआ धस रे माने केनता हितिला केनता टिके कहि देबे हमर जेन ऑडियंस देखुछन जे ठीक है जेन पिकनिक करी आसीथिले आज्ञा 4-5 लोग थिले हम हां पिकनिक करी तार केनता लागला जे गोलारो डेगी देला पूरा सब और 3 दिन पड़े का बाहरला 3 दिन परे खोजी देखले पुलिस भी आसे करे अच्छा लेकिन नहीं पहले लास्ट के 3 दिन परे बाहर रहला से ठीक ठीक तो काना ई जेन बेनुआ धसटा आसबार कथा केते लोग आसबार कथा आपण करिते 2 लोग आसबाटा बहुत डेंजर जागा अच्छा आसबे ले भी 4 लोग 5 लोग आसले निका संग साथी करी बहुत होशियार रहबा के पड़ो ओहो और मते भी पास के जीवा के नहीं दूथी ना के हां और बहुत भल लगवा तो आगे माने जदि आपण माने चैनल रे नुआ सिकिना देखुचन बेल चैनल के सब्सक्राइब कर देबे और वीडियो के लाइक कर देबे और वीडियो के टिके शेयर करबे जनता कि अधिका मात्रा रे देखि पारबे और वीडियो तले गोटे कमेंट करबार नहीं भूलबे और आशा करछे कि वीडियोटा आपण मान के बहुत भल लागिथिबा तो आगे माने भेट हमा नेक्स्ट वीडियो रे तबे तक टिल देन गुड बाय जय मां समले।